दोस्तों, स्वागत है आपका अपने इस चैनल पर। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा वो इम्पोर्टेंट सवाल जो रेलवे ग्रुप डी में कक्षा 9वीं व कक्षा 10वीं की साइंस बुक के 100 इम्पोर्टेंट सवाल जो बार बार रिपीटेड हो रहे हैं। अगर आपके भी ग्रुप डी का एग्ज़ाम होना है तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। विश्वास करना, यह वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा मददगार साबित होगा। तो चले इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहला सवाल, अशुद्ध NaCl को शुद्ध करने के लिए उसके विलयन में क्या मिलाया जाता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल HCl। विरंजक चूर्ण का सूत्र क्या है? CaOCl2 कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। pH स्केल का निर्माण किसने किया? सोरेनसन ने 1909 के अंदर किया था pH स्केल का निर्माण। नेक्स्ट सवाल, न्यूट्रॉन पर आवेश की मात्रा व द्रव्यमान कितना होता है? तो आवेश की मात्रा 0 व द्रव्यमान 1.67 × 10⁻27 kg। फोटोन का विराम द्रव्यमान कितना होता है? तो फोटोन का विराम द्रव्यमान 0। जीवों की अवशेषों की आयु का पता लगाने के लिए कौन सी विधि अपनाई जाती है? तो कार्बन काल विधि अपनाई जाती है जीवों की अवशेषों की आयु का पता लगाने के लिए कार्बन। नेक्स्ट सवाल हमारा रहेगा, परमाणु बम किस अभिक्रिया पर आधारित है? तो परमाणु बम अनियंत्रित नाभिक के विखंडन अभिक्रिया पर आधारित है परमाणु बम। नेक्स्ट सवाल, हाइड्रोजन बम किस अभिक्रिया पर आधारित है? तो हाइड्रोजन बम नाभिक के संलयन अभिक्रिया पर आधारित है। हाइड्रोजन बम नाभिक के संलयन अभिक्रिया पर आधारित है। नेक्स्ट सवाल, अम्लराज बनाने की संपर्क विधि में किस उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है? तो अम्लराज मतलब H2SO4 बनाने में प्लेटिनम चूर्ण का। और क्लोरीन गैस बनाने की डिकान विधि में किस उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है? तो क्यूप्रिक क्लोराइड CuCl2। नेक्स्ट सवाल, हाइड्रोफोन क्या मापता है? हाइड्रोफोन पानी में ध्वनि का माप को मापता है। हाइड्रोफोन पानी में ध्वनि का माप। नेक्स्ट सवाल, पाइकोमीटर क्या मापता है? दूर की वस्तु का ताप मापने के लिए काम आता है। चिल्ली साल्ट पीटर किसे कहते हैं? सोडियम नाइट्रेट यानी NaNO3 को चिल्ली साल्ट पीटर कहते हैं। लिथार्ज का सूत्र क्या है? लिथार्ज का सूत्र PbO। लिथार्ज का सूत्र PbO। चिल्ली साल्ट पीटर, सोडियम नाइट्रेट, ये इंपॉर्टेंट सवाल जो सवाल आया हुआ है NaNO3। नेक्स्ट सवाल हमारा रहेगा, सिरका का रासायनिक सूत्र क्या है? सिरके का CH3COH। दोस्तों इसे एसिटिक अम्ल भी बोलते हैं, सिरके को CH3COH। किस विटामिन की कमी के कारण होता है? विटामिन B2 राइबोफ्लेविन की कमी के कारण होता है किलोसिस रोग। पेलेग्रा रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो पेलेग्रा रोग विटामिन B3 नियासिन की कमी के कारण। एनीमिया रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? एनीमिया रोग विटामिन B6 जिसे पायरोडॉक्सिन, इसका वैज्ञानिक नाम पायरोडॉक्सिन भी है। नेक्स्ट सवाल, पारिस्थितिकी में नाइट्रोजन का संचरण या परिसंचरण किसके द्वारा होता है? तो ये नाइट्रोजन का संचरण जीवाणु द्वारा होता है। वायुयान उड़ाने की आदर्श दशा किस मंडल में पाई जाती है? तो समताप मंडल में पाई जाती है वायुयान उड़ाने की। पृथ्वी का विषुवतीय व्यास ध्रुवीय व्यास से कितना ज्यादा है? तो ये पृथ्वी का विषुवतीय व्यास ध्रुवीय व्यास से 42 किलोमीटर ज्यादा है। क्षोभ मंडल की मोटाई में वृद्धि किस ऋतु में होती है? तो क्षोभ मंडल की मोटाई में वृद्धि ग्रीष्म ऋतु में अमूमन होती है। भूपर्पटी पर सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व है? तो भूपर्पटी पर ऑक्सीजन O2 पाया जाता है। ओजोन परत किस मंडल में पाई जाती है? समताप मंडल में। परमाणु संख्या 57 से लेकर 71 तक कौन से ब्लॉक के सदस्य हैं? F ब्लॉक लेंथेनेंट श्रेणी के सदस्य। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो। आगे भी आपके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो जल्द ही लाने वाला हूं और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दो। अक्रिय गैस परमाणु में संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है? तो उसमें अक्रिय गैस में 0 ही होती है। क्षारीय मृदा में उगने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? तो क्षारीय मृदा में उगने वाले पौधे हेलोफाइटा कहलाते हैं। जी की इकाई क्या है? जी की इकाई Nm² प्रति kg² होता है। आवेग किसका माप है? भार का माप है।
सौर मंडल का प्लायन वेग कितना होता है? तो 42 किलोमीटर प्रति सेकंड सौर मंडल का, ध्यान रखना दोस्तों, 42 किलोमीटर प्रति सेकंड होता है सौर मंडल का। दोस्तों जल्दी इसका सेकंड पार्ट बना लूँगा और साथ में मैथ्स के इंपॉर्टेंट सवाल जो कि बिल्कुल आसान एग्जाम में आ रहे हैं वो सब आपको मैं बता दूंगा। ये सब मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि मैं खुद अपना एग्ज़ाम दे कर आया हूँ दोस्तों। बिल्कुल सरल सवाल आ रहे हैं, रीजनिंग तो बिल्कुल ही आसान आ रही है। अगर आप कहो तो उसका भी मैं वीडियो बना के आपको बता दूंगा। तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि मैं आपको और वीडियो बना के दे सकूँ।